नमस्कार दोस्तों, वॉइस ऑफ जैसलमेर में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मित्रों, गांधी जयंती के उपलक्ष्य पर हम जैसलमेर के लिए कुछ नया क्या कर सकते हैं, तो हम वॉइस ऑफ जैसलमेर के माध्यम से समय समय पर आपको कई विषयों पर जानकारी देते रहते हैं। ऐतिहासिक, राजनीतिक और भी कई जानकारियाँ, लेकिन उसका हम क्रम नहीं रख पा रहे हैं, यानी कि हम उसको निरंतरता नहीं रख पा रहे हैं। इस बार हमने एक विचार किया है, क्यों न हम इसको निरंतर रखें और सब विषय को लेते हुए सामाजिक, राजनीतिक, धार्मिक, राष्ट्रवाद की भाषा, राष्ट्रवाद की हमारी सोच के साथ देश को प्रथम रखते हुए हम जैसलमेर से क्या कर सकते हैं। हम सीमांत क्षेत्र से हैं, तो इस बार मेरा आपका इस जैसलमेर सीमांत क्षेत्र का स्वर्णदूत 28वें वर्ष के अंदर प्रवेश कर रहा है 5 अक्टूबर को, और हम आज 2 अक्टूबर को एक नए विचार का मंथन कर चुके हैं। तो हम आपको 5 अक्टूबर से एक जैसलमेर से निरंतर शाम 7 बजे यहाँ का जो भी सूचना है, समाचार है, प्रत्येक विषय का, उससे हम आपको रूबरू कराएंगे। यहाँ मैं आपको एक पूर्व में सूचना दे रहा हूँ, आपको इस नए प्रण की जानकारी से अवगत करा रहा हूँ। तो मित्रों, आपका सहयोग, आशीर्वाद और इस जैसलमेर को हम कहाँ तक ले जा सकते हैं, इसी कामना के साथ वॉइस ऑफ जैसलमेर हमेशा आपके लिए तत्पर रहेगा। तो मुझे दे इजाज़त, मैं आपका दोस्त सुरेश कुमार हर्ष। जय हिंद, जय भारत।